नमस्कार दोस्तों, विश्वकर्मा टेक्निकल नॉलेज में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में एलईडी बल्ब रिपेयरिंग करने के लिए सिखाऊंगा। तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि और वीडियो इस तरह से टेक्निक जुड़ी वीडियो आप तक पहुंचता रहे। तो सबसे पहले एक बोर्ड लेना है और इस बोर्ड में सीरीज बोर्ड है, इससे हम इस तरह के कनेक्शन लगाएंगे तभी एलईडी जलेगा। एलईडी सही है, एलईडी खराब है। तो इसको कवर जो है खोलेंगे। तो सबसे पहले एलईडी बल्ब का ढक्कन खोलेंगे और होल्डर में लगाएंगे। होल्डर में लगाने के बाद हमने इसका सबसे पहले सप्लाई चेक करेंगे। सप्लाई चेक करने के लिए यहाँ पर मीटर को डीसी वोल्ट के रेंज पर 200 के रेंज पर रखकर मैं यहाँ एलईडी का यहाँ पर सप्लाई चेक करेंगे। डीसी वोल्ट यहाँ हमें वोल्ट 50 वोल्ट के करीब मिलना चाहिए। अगर यह सप्लाई नहीं मिले तो अंदर किट लगा हुआ रहता है, वो किट खराब हो जाता है। तो इसमें हमको करीब 98 वोल्ट के करीब मिल रहा है। तो इसका किट सही है, इसका एलईडी खराब है। एलईडी को हम शॉर्ट करके देखेंगे, बारी बारी से एलईडी को शॉर्ट करके देखेंगे। अगर एक आध वो एलईडी खराब रहेगा तो ये शॉर्ट करने पर जल जाना चाहिए, और नहीं जले तो एक से 2-3 खराब रहेगा तो नहीं जलेगा। अगर एक आध वो खराब रहेगा तो ये जल जाएगा। तो इसमें एलईडी बल्ब खराब है, तो एलईडी बल्ब बदलने पड़ेंगे तभी ये जलेगी। तो इसको हम बदल के बताते हैं। तो हमने एलईडी निकाल लिया है और ये खराब है, और ये दूसरा है। ये हमने दूसरा एलईडी बल्ब में से निकाला है और इसको मैं लगा के देखता हूँ। तो इसमें माइनस प्लस सप्लाई होता है, माइनस प्लस मिलाकर इसमें सोल्डिंग कर देंगे।
तो हमने एलईडी दूसरा लगाकर सोल्डिंग कर दिया है और इसमें हम करंट देंगे। तो ऊपर भी नहीं जल रहा है, इसका मतलब कि इसमें भी कुछ डैमेज है। तो इसमें का इसमें का भी एक एलईडी शॉर्ट है, इसको हम शॉर्ट कर देंगे। ये एलईडी शॉर्ट करने पड़ेंगे तब ये जलेगी। स्टॉप करो। तो हमने एलईडी का ये पॉइंट हमने शॉर्ट कर दिया, तो अब एलईडी जलना चाहिए। तो हम सप्लाई देते हैं। दोस्तों एलईडी ओके हो गया। इस तरह से कोई सा भी कंपनी का एलईडी हम रिपेयरिंग कर सकते हैं। और हमारे वीडियो से आपको कुछ जानकारी मिला है तो आप लाइक और शेयर ज़रूर करें। सब मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक नमस्कार। फिर